हनुमान जी आपका फ़ोन आया है, कृपया करके बात कीजिए। हनुमान जी आपके चाहने वाले आपको दिल से कॉल किए हैं, किसी को आपसे इम्पोर्टेंट बात करना है, इसलिए आपको कॉल कर रहे हैं। सो कृपया करके उनका फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। हेलो हनुमान जी, प्लीज़ पिकअप द कॉल। हनुमान जी आपका फ़ोन बज रहा है, कृपया करके उनका फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। आपके चाहने वाले आपको दिल से याद किए हैं, किसी को आपसे बात करना है। सो प्लीज़ पिक अप द कॉल।